पार्ट 1 में बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ चुका है और क्वेश्चन कर चुके हैं बेसिक क्वेश्चन, और पार्ट 2 में भी हमने बेसिक क्वेश्चन किए थे और जिसमें कि बेसिक क्वेश्चन के साथ साथ बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे। ठीक है, तो मैं आपके लिए लाया हूँ टाइम एंड वर्क का पार्ट 3। मैंने आपको जैसा कि इंट्रोडक्शन वीडियो में अच्छे से बता चुका हूँ कि टाइम एंड वर्क इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट फॉर मोस्ट इंपॉर्टेंट लेसन फॉर ऑल अपकमिंग एग्जाम। और ठीक है, तो हम चालू करते हैं टाइम एंड वर्क का पार्ट 3, जिसमें कि मैं आज सैलरी बेस्ड क्वेश्चन बताऊंगा। मतलब कि जैसे कि ये किसी काम को इतने दिन में करता है, बी किसी काम को इतने दिन में करता है, तो इन लोग किसी काम को 450 या 600 या 800 रुपये में लेते हैं, तो बी का हिस्सा कितना रहेगा और ए का हिस्सा कितना रहेगा, इस टाइप का। ठीक है, तो सैलरी बेस्ड क्वेश्चन है, मैंने आपको जैसा कि थंबनेल में लिख के दे दिया। ठीक है, लेट्स स्टार्ट करते हैं हम टाइम एंड वर्क का पार्ट 3 सैलरी बेस्ड क्वेश्चन। तो आपके सामने एक क्वेश्चन है कि ए किसी काम को 10 दिन में, मतलब ए तथा बी किसी काम को 10 व 15 दिन में करता है। मैंने बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन लिया। ठीक है, ए तथा बी किसी काम को 10 से 15 दिन में करता है तथा इस काम को पूरा करने का भाई 450 रुपये। ए किसी काम को 10 दिन में तथा बी किसी काम को 15 दिन में करते हैं तथा इनको जो पूरा काम करने का जो पैसा मिलता है दोनों को, वो कितना मिलता है, 450 रुपये। तो इस टाइप के क्वेश्चन में ये पूछ लिया जाता है कि ए को कितना पैसा मिलेगा, बी को कितना पैसा मिलेगा। ठीक है, तो इसके बहुत सारे टाइप हैं, मतलब इसी सैलरी वाले के बहुत सारे टाइप है, बहुत सारे क्वेश्चन हैं। तो हम अभी बेसिक क्वेश्चन पढ़ते हैं, हम ये टाइप कंप्लीट करते हैं। जब हमारे पूरे टाइप हो जाएंगे, जब मैं आपके लिए क्वेश्चन सीरीज लेके आऊँगा या क्रैश कोर्स लेके आऊँगा, तब मैं आपको मल्टीपल क्वेश्चन कराऊंगा, जिससे कि आपकी बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी आने वाले एग्जाम के लिए। तो आपके सामने एक क्वेश्चन मैंने लिया फॉर एग्जाम्पल के लिए कि ए किसी काम को 10 दिन में करता है तथा बी किसी काम को 15 दिन में करता है और उनका टोटल व्यय कितना है, 450 रुपये है। तो बी का हिस्सा कितना है। ठीक है, तो भाई सबसे पहले हमें इसका क्या करना पड़ेगा, रेशियो निकाल लेंगे। हम वैसे भी कर सकते हैं, जैसे कि ये किसी काम को 10 दिन में करता है, बी 15 दिन में करता है, तो फिर इनका एलसीएम ले लेंगे, आ जाएगा 30, तो वैसे भी आ जाएगा। लेकिन मैं इसको थोड़ा दूसरे टाइप से बता रहा हूँ। वैसे टाइप भी है इसमें, मैंने 2-3 क्वेश्चन लिए, तो उसमें एक तो वैसा टाइप का क्वेश्चन भी मैंने बताया। तो ए किसी काम को 10 दिन में करता है, बी किसी काम को 15 दिन में करता है। तो हम सबसे पहले क्या करें, इनका रेशियो निकाल लें, काम का कार्य क्षमता का रेशियो निकाल लें। ठीक है, तो जब हमने 10 और 15 को काटा, तो 5 से काटा, तो 5 दूनी 10, 5 दिए 15, तो हमारा रेशियो कितना आया, 2:3। जो हमारा 2:3 आया वो क्या आया, कार्य क्षमता का रेशियो। भाई कार्य क्षमता का रेशियो आ गया, लेकिन पैसा किसके हिसाब से बटेगा, उसके दिन के हिसाब से कि कौन कितने दिन कार्य कर रहा है। तो ठीक है, मैं आपको एक बता दूं, जिसकी कार्य क्षमता कम है, मैं एक चीज़ बता दूं आपको, ध्यान से सुनना, जिसकी कार्य क्षमता कम है, मान लो कि मैं रोज 2 गिलास पानी पीता हूँ। ठीक है, मैं रोज 2 गिलास पानी पीता हूँ और मुझे पीना है क्या कहते हैं 10 गिलास पानी, तो मुझे कितने दिन लग जाएंगे, 5 दिन लग जाएंगे। मैं एक दिन में 2 गिलास पानी पीता हूँ, तो मुझे 10 गिलास पानी पीने में 5 दिन लग जाएंगे। लेकिन एक व्यक्ति ऐसा है जो रोज 5 गिलास पानी पीता है, तो उसको 10 गिलास पानी पीने में कितने दिन लग जाएंगे, 2 दिन। तो कहने का मतलब ये है, जिसकी कार्य क्षमता कम है उसको काम करने में ज़्यादा दिन लगेंगे। ध्यान से सुनना, जिसकी कार्य क्षमता कम है उसको काम करने में ज़्यादा दिन लगेंगे, मतलब जो ज़्यादा कमज़ोर है उसको काम करने में ज़्यादा दिन लगेंगे, और जो ज़्यादा कार्य करने में अच्छा है, स्ट्रांग है, उसको काम करने में कम दिन लगेंगे। वैसे ही तो यही मैं बताना चाह रहा हूँ कि जो कार्य क्षमता होती है ना, वो दिन के अनुपात की उल्टी होती है। ठीक है, दिन के अनुपात की उल्टी होती है, जो कार्य क्षमता होती है वो दिन के अनुपात की उल्टी है। भाई ये देखो 2 आम खा रहा है, ठीक है, टोटल आम है 10, तो इसको कितने दिन लगेंगे, 5 दिन लगेंगे। और ये कितने खा रहा है, 4 खा रहा है, तो इसको कितने दिन लगेंगे, 2.5 दिन लगेंगे। ठीक है, तो मेरा कहने का मतलब है कि एक कार्य क्षमता का अनुपात है जो दिन के अनुपात का उल्टा होता है। तो ये इसकी क्षमता 2 है और इसकी 3 है, तो इसको काम करने में ज़्यादा दिन लगेगा और इसको काम करने में कम दिन लगेगा। तो यही मैं बता रहा हूँ कि कार्य क्षमता दिन के अनुपात का उल्टा होता है। इसलिए जब हमने दिन का अनुपात निकाला तो कार्य क्षमता का उल्टा कर दिया। क्या, कार्य क्षमता का अनुपात था हमारा 2:3, तो हमारा दिन का अनुपात कितना हो गया, 3:2। कोई दिक्कत, 3:2। अब दोनों को मिलकर कितने पैसे मिलते हैं, 5 रुपये, और दोनों का दिन का अनुपात कितना है, 5। इसको हम देखो टोटल कर लिए, दोनों के दिन का अनुपात कितना है, 5 है। समझ में आ रहा है आपको, दोनों के दिन का अनुपात कितना है, 5 है। और हमें इन दोनों को कितने रुपए मिलते हैं भाई, 450 रुपये। तो 5 की वैल्यू कितनी है हमारे पास, 450 रुपये।
5 की वैल्यू कितनी है हमारे पास 450, टोटल काम कितना है 5, और 5 की वैल्यू कितनी है हमारे पास 450 रुपये, तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी 90 रुपये। एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी 90 रुपये। अब हमसे पूछा बी का काम कितना है, 1 यूनिट की वैल्यू हमारे पास 90 आ गई, मैंने इधर पे डायरेक्ट कर दिया, 1 यूनिट की वैल्यू हमारे पास 90 आ गई। तो बी का पूछा है तो 90 गुणित 2 दिन काम करता है बेचारा, तो 180 रुपये, ठीक है। और ए का पूछेगा तो कितने 270 रुपये, ठीक है। ए का पूछेगा तो 270 रुपये। तो हम ऐसे जितने का भी पूछेगा, जिसका भी पूछेगा तो बता सकते हैं। ये होते हैं सैलरी वाले क्वेश्चन। चलिए मैंने और क्वेश्चन लिया आगे। ए किसी कार्य को 30 दिन में करता है, बी किसी कार्य को 30 दिन में बना सकता है, ठीक है। मतलब जैसे कोई दीवार है या कुछ भी है 30 दिन में बना सकता है, तथा बी अकेला उसको 40 दिन में बना सकता है। ए 30 दिन में, बी 40 दिन में। तो मिलकर देखो, मैंने इसको भी वैसे ही किया हूँ जैसे पहले क्वेश्चन। तो दोनों को मिलकर, जब दोनों को मिलकर बनाते हैं तो उनको 7,000 रुपये मिलते हैं। मान लो कि दोनों मिलकर एक दीवार बना रहे हैं, उसका टोटल पैसा 7,000 रुपये। तो एक 30 दिन में बना लेता है, बी 40 दिन में, सॉरी ए 30 दिन में, बी 40 दिन में, ठीक है। तो हमने क्या करा, इनका सबसे पहले रेशियो निकाल लिया। रेशियो निकाला तो कितना रेशियो है 3:4। कार्य क्षमता का रेशियो कितना है 3:4, 0 से 0 कट गया। मैंने आपको बताया था कि जो कार्य क्षमता का रेशियो होता है वो दिन का रेशियो का रेसिप्रोकल होता है या उल्टा होता है, ठीक है। तो दिन का रेशियो कितना आएगा 4:3। जो काम भाई जो जिसकी एबिलिटी कम है काम करने की तो उसको ज़्यादा दिन लगेंगे, जिसकी एबिलिटी ज़्यादा है उसको कम दिन लगेंगे, ठीक है। तो हमने जब इसकी कार्य क्षमता का और दिन का वो निकाला, क्या कहते हैं रेशियो, तो उसका उल्टा हो गया। तो रेशियो हमारे पास क्या आ गया 4:3, ठीक है। अब टोटल रेशियो कितना हमारे पास 4:3 बराबर 7। 7 की वैल्यू हमें कितनी दी है, टोटल है ना भाई, ये दोनों 7 दिन काम कर रहे हैं तो टोटल सैलरी कितनी दी है दोनों की 7,000। तो 7 की वैल्यू कितनी दी है 7,000, मतलब 7 यूनिट की वैल्यू 7,000 दी है। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी 1,000, कितनी आ जाएगी 1,000 रुपये। अब जिसका पूछा उसमें 1,000 का मल्टीप्लाई कर दिया। यदि ए का पूछेगा तो 4 गुणित 1,000, 4,000 रुपये ए को मिलेंगे, और बी का पूछेगा तो 3 गुणित 1,000, 3,000 रुपये। हमसे पूछा किसका, बी का हिस्सा बताना, तो 3,000 रुपये। कोई दिक्कत, नो दिक्कत। मेरे हिसाब से आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलते दूसरे क्वेश्चन। 2 आदमी काम को 960 रुपये में लेते हैं, ठीक है। कोई 2 आदमी उन्होंने ठेका लिया कि भाई हम काम को कितने दिन में करेंगे, कितने रुपए में कर देंगे, 960 रुपये में कर देंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या है IMP है, ये क्वेश्चन IMP है, थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है। तो वो काम को 16 दिन व 24 दिन में कर सकते हैं। 2 व्यक्तियों ने एक काम का ठेका लिया 960 रुपये में, उन दो वो उसमें से एक व्यक्ति 16 दिन में कर सकता है, बी व्यक्ति 24 दिन में करता है। लेकिन उनने बोला यार हमें दूसरा ठेका लेना है, तो हम क्यों ना तीसरे आदमी को भी मिला लें इस काम में, तो हमारा काम जल्दी हो जाएगा। तो 2 व्यक्तियों ने एक काम को करने के लिए एक तीसरे व्यक्ति को भी ले लिया। किसको ले लिया, एक तीसरे आदमी को साथ में ले लिया, ठीक है। तीसरे आदमी को साथ में ले लिया। अब वो काम 8 दिन में कर देते हैं लोग। तीसरे आदमी को साथ में लेने के बाद 8 दिन में करते हैं। लिया था 2 ने ठेका 960 रुपये में, फिर उन्होंने बोला कि अरे नहीं यार एक को और ले लेते, तो तीसरे आदमी को भी ले लिया। तो ए काम करता है 16 दिन में, बी काम करता है 24 दिन में, ठीक है। और तीसरे आदमी को लेने के बाद उन लोग 8 दिन में काम करते हैं। ये लाइन समझ में आई। ए काम करता है 16 दिन में, इसमें मेंशन है। बी काम करता है 24 दिन में, ये भी दिया। लेकिन तीनों मिलके कितने दिन में करते हैं देखो, तथा पूरा कार्य करने में तीनों आदमी को तो ABC का काम दिया 8, ठीक है। इसका LCM लेंगे जब हम तो कितना आएगा 48। LCM मैंने बताया आपको 48। तो ए का कितना आ जाएगा 3, बी का कितना आ जाएगा 2, और ABC का कितना आ रहा 8 6 48, ठीक है भाई। ए का काम 3 है, बी का काम 2 है, तो टोटल कितना हो गया 5, और टोटल काम 6 है। तो बी का काम कितना आएगा 1 आएगा। ए का काम 3 है 1 दिन का, बी का काम 2 है 1 दिन का। तो ABC काम का ए का और बी का सी का काम 6 है। तो बी का काम कितना आएगा इसमें से आपको पता होगा 1, ठीक है 1 आएगा, ठीक है। तो हमें क्या दी है 6 की वैल्यू, टोटल काम की वैल्यू कितनी दी है 6 की वैल्यू कितनी दी है 960 रुपये। तीनों मिलके 960 रुपये करते हैं। बी का कितना हिस्सा है इसमें 1 हिस्सा, तो 6 यूनिट की वैल्यू कितनी है 960, तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई 6 यूनिट की वैल्यू 960 रुपये, तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी 160 रुपये। और बी की भी वैल्यू यूनिट कितनी, बी की भी कितने दिन कार्य करता है 1 दिन, तो 1 यूनिट की वैल्यू हमें पता है 660 रुपये, ठीक है। मुझे लगता है कि आपको सब समझ में आ गया होगा। यदि आपको कुछ क्वेरी है, यदि कुछ पूछना तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और कृपया मुझे फॉलो करें। थैंक्स फॉर